सोचो, बिना फ्रिज, बिना बर्फीले पहाड़, बिना मशीन, हम भारत में खुली हवा में रातों रात बर्फ बना लेते थे। देखो कैसे रात गिरते ही हम मिट्टी की उथली तसलों में बस आधा इंच पानी फैलाते थे। जितना पतला पानी होगा उतनी तेज बर्फ जमेगी। हम इन तसलों को मोटी भूसे की परत पर रखते थे ताकि जमीन की गर्मी ऊपर ना आए और पानी जल्दी ठंडा होकर जमने लगे। खुला आसमान हमारा असली उपकरण था। रात में गर्मी ऊपर निकल जाती और तसलों का पानी साफ ठंडी हवा से टकराकर जमने लगता था। सबसे ठंडी पहर में ये चमत्कार होता था। तसलों पर पतली बर्फ जम चुकी होती, बस इतनी कि उंगली लगाओ और हल्की कड़क सुनाई दे। सुबह की पहली किरण में हम बर्फ की परत धीरे से तोड़ते, इतनी नाजुक कि हाथ गर्म हो तो पिघल जाए। हर शीट को संभालकर टोकरियों में रखते थे। इन पतली परतों को हम गहरे गड्ढे में रखते, हर लेयर पर भूसा डालते। कुछ ही दिनों में ये नाजुक शीट्स मिलकर पूरा ठोस बर्फ का पहाड़ बन जाती थी। यही बर्फ बादशाहों की रसोई में जाता था। शरबत ठंडा, फल ठंडे। तपती गर्मियों में पहली बार इंसान ने असली ठंडक का स्वाद चखा था। अंग्रेज ये देखकर दंग रह गए, भारत में बिना हिमालय, बिना मशीन, खुले मैदान में बर्फ जमती है। उन्हें अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं हुआ। हमने विज्ञान को बिना किताब समझा था। पतली पानी की परत जल्दी ठंडी होती, भूसा नीचे की गर्मी रोकता और खुला आसमान सारी गर्मी ऊपर खींच लेता। अगर ये बर्फ की कहानी पसंद आई हो तो आगे भी ऐसे ही रहस्यों के लिए क्रियोलॉजी को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।